अगर आप भी पीना चाहते हैं बहुत ही मज़ेदार ठंडा ठंडा मीठा मीठा सा ये मज़ेदार सा कैरामल से तैयार किया हुआ दूध का शरबत, तो ये रेसिपी आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। इस रेसिपी को हम दूध और कैरामल से तैयार करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू चाहत फूड्स ऑफिशियल। इस बहुत ही मज़ेदार से शरबत को तैयार करने के लिए हम तकरीबन 1.5 लीटर दूध का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन इस रेसिपी को प्रॉपर स्टार्ट करने से पहले कुछ स्टेप्स हैं, हम उनको कवर कर लेते हैं। उसके लिए हमें सबसे पहले ये करना है कि यहाँ हमारे पास 2 खाने के चमचे फालूदा है, उसको एक कटोरी के अंदर शामिल करेंगे। थोड़ा सा उसके अंदर पानी शामिल करेंगे। स्पून की मदद से अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेते हैं और इसको भिगोकर छोड़ देंगे। और अब यहाँ हमारे पास है वनीला कस्टर्ड पाउडर। ये हमने तकरीबन 3 खाने के चमचे लेने हैं। और अब इस कस्टर्ड पाउडर के अंदर तकरीबन 2 औंस के करीब हम इसके अंदर दूध शामिल करेंगे। ये बिल्कुल फ्रेश मिल्क है। अगर आप चाहें तो किसी भी ट्रस्टेड ब्रांड का टेट्रा पैक मिल्क भी ले सकते हैं। और अब स्पून की हेल्प से इस तमाम कस्टर्ड पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। हमने कोशिश करनी है कि इसके अंदर लम्स ना बने, इसलिए जितना हो सके आप इसको मिक्स करते जाएं। थोड़ी सी कोशिश और मेहनत के बाद इसके अंदर गुठले जो मौजूद होंगे वो तमाम मिक्स हो जाएंगे। परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ ये कस्टर्ड मिल्क पाउडर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब आते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब सबसे पहले हम बर्तन के अंदर दूध शामिल करेंगे। यहाँ हमने अभी फ्लेम ऑन नहीं किया है, फ्लेम ऑफ है। तमाम दूध को इस भगोने के अंदर शामिल करने के बाद अच्छी तरह से चमचा चला लीजिए। अब बारी है इसके फ्लेम को ऑन करने की। मीडियम फ्लेम पर इस दूध को अच्छी तरह से उबाल आने तक पकाएंगे। यहाँ तकरीबन 3 से 4 मिनट लगे हैं और दूध के अंदर अच्छी तरह से उबाल आने लगा है। अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। अब मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने इस दूध को तकरीबन 15 मिनट के लिए मज़ीद पकाना है, ताकि इसके अंदर की जो ख़ास किस्म की महक है वो भी रिमूव हो जाए। यहाँ इस दूध को पकते हुए तकरीबन 10 से 15 मिनट गुजर चुके हैं। अब जो कस्टर्ड हमने रेडी करके रखा था उसको बहुत ही आहिस्तगी के साथ इस दूध के अंदर शामिल करेंगे। साथ ही हमने इसके अंदर चमचे को मुस्तकिल चलाते रहना है, जिसकी वजह से इसके अंदर गुठलियाँ नहीं बनेंगी और ये बहुत ही परफेक्ट तरीके से रेडी हो जाएगा। कस्टर्ड शामिल करने के बाद तकरीबन 5 से 10 मिनट के लिए हम इसको मज़ीद फ्लेम के ऊपर रखेंगे। साथ ही हम इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ आते हैं। इस रेसिपी के नेक्स्ट स्टेप में हम कैरेमल रेडी करेंगे। उसके लिए हमने 1 कप चीनी ली है, पैन में शामिल की है, हाई फ्लेम किया है। अब जैसे ही चीनी मेल्टिंग पॉइंट पर आएगी तब हम इसका फ्लेम मीडियम कर देंगे। अब हमने तमाम चीनी को मेल्टिंग पॉइंट पर लाकर ही कैरेमल रेडी करना है। इस आमेज़े को तैयार करते हुए हमें इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि हमने इसके अंदर स्पैचुला को मुस्तकिल चलाते रहना है, जिसकी वजह से ये चीनी चिपकेगी नहीं। बहुत ही परफेक्ट तरीके से कैरेमल रेडी हो जाएगा। यहाँ परफेक्ट तरीके से कैरेमल बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा दूध शामिल करेंगे। अच्छा जनाब, ये कैरेमल रेडी करते हुए आपने बहुत ध्यान और तवज्जो से काम करना है। हमें ऐसा क्यों करना है वो हम आपको आगे चल के बताते हैं। अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा मिल्क शामिल करेंगे, ताकि जो कैरेमल अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है वो बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी पर आ जाए। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ कैरेमल की थिकनेस कितनी परफेक्ट तरीके से रेडी हो चुकी है। ये अब हम बहुत ही आसानी के साथ दूध के अंदर शामिल कर सकते हैं। अगर हम इस कैरेमल के अंदर मिल्क शामिल नहीं करते तो ये बहुत गाढ़ा होता और हमें दूध के अंदर शामिल करने में बहुत ही मुश्किल पेश आती। यहाँ परफेक्ट तरीके से कैरेमल रेडी हो चुका है। चलिए अब इसको दूध के अंदर शामिल करते हैं और हमने स्पैचुला को मुस्तकिल चलाते रहना है। अच्छा जनाब, यहाँ मैंने आपको एक बात कही कि कैरेमल तैयार करते हुए हमने बहुत ज़्यादा तवज्जो और ध्यान से काम करना है। उसकी वजह यह है कि जिस वक्त मैं ये कैरेमल तैयार कर रही थी मुझे ख्याल आया कि मुझे अपने व्यूअर्स के साथ में ये बात लाजमी शेयर करनी चाहिए कि हमें कैरेमल तैयार करते हुए बहुत ज़्यादा ध्यान और तवज्जो से काम करना चाहिए। कोशिश कीजिए कि यहाँ पर बच्चे मौजूद ना हों। थोड़ी सी बेध्यानी से कोई भी हादसा हो सकता है। अभी ये ख्याल मुकम्मल भी नहीं हुआ था कि स्पैचुला मेरे हाथों से उछलकर फ़िज़ा में लहराया और मेरी जानिब आने लगा। मैंने जैसे ही खुद को बचाने की कोशिश की तो अब आप देख सकते हैं कि यह हालत मेरी उंगली की हुई है। खाल को स्टेबल होने का भी टाइम नहीं मिला, खाल फ़ौरन से पलट गई। यही वजह है कि अभी आपको वीडियो में मैं बार बार चमचा चेंज करते हुए नज़र आ रही हूँ। ये देख लीजिए, ये इस तरह से छोटा सा मेरे साथ हादसा हो चुका है। खैर है, मैंने अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया कि छोटी सी तकलीफ़ देकर अल्लाह पाक ने मुझे किसी बड़ी तकलीफ़ से महफूज रखा। इस ख्याल के साथ ये हादसा बहुत ज़रूरी था ताकि ये मैसेज भी आप तक पहुँच सके। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। कैरेमल से तैयार किया हुआ मज़ेदार सा यह दूध का शरबत ठंडा हो चुका है। अब हम इसको एक बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। ये शरबत इतना मीठा मीठा और मज़ेदार सा लग रहा है कि मुझे अपने आप को कंट्रोल करना निहायत ही मुश्किल हो रहा है। और अब बारी है इसके अंदर वो फ़ालूदा शामिल करने की जो हमने पहले से भिगो कर रखा हुआ था। तमाम फ़ालूदा इसके अंदर शामिल कर देते हैं, अच्छी तरह से मिक्स करते हैं।
उसी के साथ ही यहाँ हम इसके अंदर कुछ बर्फ़ शामिल करेंगे। बर्फ़ को अच्छी तरह से कुचल लिया है, तमाम बर्फ़ को इसके अंदर शामिल कर देंगे। मज़ेदार सा ठंडा-ठंडा ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ हमारे पास कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, पिस्ता, बादाम और इलायची हमने इसके अंदर पीस के शामिल कर ली थी। ये तमाम चीज़ें इस मज़ेदार से शरबत के अंदर शामिल करते हैं और इस तरह से कैरेमल से तैयार किया हुआ दूध का ये मज़ेदार सा ठंडा-ठंडा शरबत आपकी खिदमत में बिल्कुल रेडी हो चुका है। मेरी दुआ है कि आप अपनी फैमिली के साथ इस मज़ेदार से शरबत को खूब इंजॉय करें, मेहमानों के साथ सर्व करें। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि इसी तरह की न्यू वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।